छोटा सा शांत सा गांव था। गांव के किनारे एक बड़ा सा बगीचा था जहां रंग बिरंगे फूल खिलते थे और सुबह सुबह पंछियों की मधुर आवाज गूंजती थी। उसी बगीचे में रहता था एक सुंदर सा मोर जिसका नाम था मोरू। मोरू को नाचना बहुत पसंद था। उसकी चमकदार पंख फैलते ही ऐसा लगता जैसे आसमान पर इंद्रधनुष उतर आया हो। उसी गांव में एक फुर्तीली प्यारी सी बिल्ली रहती थी, बिल्ली किटी। किटी और मोरू बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों रोज शाम को बगीचे में मिलते, बातें करते और खेलते। एक सुबह मोरू खुशी खुशी बगीचे में नाच रहा था। हल्की हवा चल रही थी, फूल झूम रहे थे और मोरू के सुंदर पंख चमक रहे थे। वह नाच में इतना खो गया कि उसे आसपास का पता ही नहीं चला। उसी समय गांव का एक बड़ा और खतरनाक कुत्ता जिसका नाम था भोलू वहां आ गया। भोलू ने मोरू को देखा और सोचा, वाह, आज तो अच्छा नाश्ता मिल गया है। वह धीरे धीरे पंजों के बल आगे बढ़ने लगा, आंखों में चमक और मुंह में लार लिए। किटी पास की दीवार पर बैठी धूप सेंक रही थी। अचानक उसकी नजर भोलू पर पड़ी। उसने देखा कि कुत्ता मोरू की तरफ दबे पांव बढ़ रहा है। किटी घबरा गई। अरे, ये क्या कर रहा है? मोरू खतरे में है। बिना एक पल सोचे किटी तेजी से उछली और पूरे जोश के साथ मोरू की ओर दौड़ी। जैसे ही भोलू मोरू पर चढ़ने वाला था, किटी बीच में कूद गई। रुको भोलू, मेरे दोस्त को हाथ लगाया तो अच्छा नहीं होगा, किटी ने तेजी से फुफकारते हुए कहा। भोलू गुर्राया, हट जा बिल्ली, ये मेरा शिकार है। लेकिन किटी भी कम नहीं थी। उसने अपनी जोश में पीठ ऊंची कर ली और भोलू पर झपट पड़ी। भोलू दंग रह गया। इतनी छोटी बिल्ली का इतना साहस! किटी ने तेजी से उसके सामने पंजे चलाए। चले जाओ यहाँ से, मोरू मेरा दोस्त है। भोलू डर गया और अपनी पूंछ दबाकर भाग गया। मौका सुरक्षित होते ही मोरू ने अपने पंख समेटे और किटी को गले लगा लिया। किटी, तुमने मेरी जान बचा ली, मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगा। किटी मुस्कुराई। दोस्तों का काम यही होता है मोरू। उस दिन के बाद मोरू और किटी की दोस्ती और भी गहरी हो गई। गांव भर में उनकी बहादुरी और दोस्ती की मिसाल दी जाने लगी। अगर आपको भी जानवरों से प्यार है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए, ये बिल्ली भी कह रही है कि चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ।